बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन कराम, आज जो हम नुस्खा लेकर हाज़िर हुए हैं आपके सामने, ये दिमागी और बलगमी अमराज के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। ऐसे मरीज़ जिनको हर वक्त बलगम का, केरे का और नज़ले ज़ुकाम का मसला रहता है, या बदलते हुए मौसम के साथ उनको एलर्जी का मसला हो जाता है, बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं और बार बार ज़ुकाम, नज़ला ज़ुकाम का मसला रहता है, उनके लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद और बहुत ही शिफायाब नुस्खा है। इसे जो दिमागी कमज़ोरी हो चुकी है, जिसकी वजह से बार बार ये मसला हो रहा है, या दिमाग में बलगम की ज़्यादती हो चुकी है, या सुदावी अमराज की ज़्यादती हो चुकी है, इन सारे अमराज के लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसे जो वक़्त से पहले बलगम और केरी की वजह से जो उम्र से पहले बाल सफ़ेद होना शुरू हो जाते हैं, उसके लिए भी ये बहुत फ़ायदेमंद है। इसके कुछ अरसे के इस्तेमाल से आस्ता आस्ता जो बाल सफ़ेद हो रहे हैं रुक जाते हैं और आस्ता आस्ता काले होने शुरू हो जाते हैं। तो इसमें चंद चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, मैं आपको इनका तारुफ करा देता हूँ। प्लीज़ हमारा चैनल, जो नए दोस्त आए हैं, हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया करें, ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो और नया नुस्खा आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सके। आइए मैं आपको इन चीज़ों का तारुफ कराता हूँ। नाज़रीन, इसमें टोटल 5 चीज़ें इस्तेमाल होती हैं। इनकी अच्छी तरह से पहचान कर लें। ये है उस्तुखदूस। ये उस्तुखदूस के फूल हैं। इनमें अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा ताकत रखी है। ये दिमागी, हर तरह की दिमागी अमराज में बहुत ही फ़ायदेमंद है। यह है उस्तुखदूस। नंबर 2 ये है कशनीज़, धनिया, खुश्क धनिया है, इनको कशनीज़ बोलते हैं। नंबर 3 ये है बादियान, इसको सौंफ बोलते हैं आम ज़बान में, सौंफ। नंबर 4 हमारे पास है रेवन चीनी। ये लकड़ी से जो होती हैं, इनको अच्छी तरह पहचान कर लें। इनका वज़न नहीं होता, लेकिन ये लकड़ी टाइप है, रेवन चीनी। और नंबर 5 ये है नमक स्याह, काला नमक। ये हमारे पास पाउडर फॉर्म में है। ये आप साबुत भी ले सकते हैं, ख़ुद पी सकते हैं, ये पिसा हुआ मिल जाता है। नंबर 1 उस्तुखदूस, नंबर 2 धनिया, नंबर 3 सौंफ, नंबर 4 रेमन चीनी और नंबर 5 नमक स्याह, काला नमक। नाज़रीन कराम, आपने इन 5 चीज़ों को एक ही मकदार में लेना है। इन 5 चीज़ों को आपने हम वज़न लेना है और इनको थोड़ी देर धूप में खुश्क करना है। उसके बाद आपने इनको कूट कर पीस लेना है, पाउडर फॉर्म में कर लेना है। इसकी मकदार ख़ुराक जो है वो सुबह और शाम के टाइम 2 टाइम आपने यूज़ करनी है। ये 2 से 3 ग्राम आपने खानी है और ख़ाली पेट, निहार मुँह खानी है। सुबह को भी और शाम को भी, खाना खाने से आधा घंटा या 1 घंटा पहले 2 से 3 ग्राम, यानी कि छोटा चम्मच आधा खाना है आपने, ताज़े पानी के साथ खानी है। इससे आस्ता आस्ता इंशाल्लाह आपकी दिमागी अमराज, दिमागी कमज़ोरी, बलगम, केरा, नज़ला ज़ुकाम और एलर्जी का मसला आस्ता आस्ता इंशाल्लाह ठीक होना शुरू हो जाएगा। जिन दोस्तों को, जिन मरीज़ों को ये मसला काफ़ी अरसे से चला आ रहा है, कई सालों से चला आ रहा है, तो वो इस नुस्खे को 2 से 3 माह तक इस्तेमाल करें। 2 से 3 माह तक मुसलसल इस्तेमाल करें। इससे इंशाल्लाह ताला आस्ता आस्ता सारे अमराज ठीक हो जाएंगे। इसके साथ दोस्तों कुछ चीज़ों का परहेज़ है। परहेज़ के बगैर आपको इस दवाई का फ़ायदा बिल्कुल नहीं होगा। आपने दूध और दही की बनी चीज़ें जो होती हैं, दूध, दही, मक्खन वगैरह या मिल्क शेक वगैरह, ये आपने बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करने। इन चीज़ों से बलगम पैदा होती है। इसके अलावा जो ज़्यादा बादी चीज़ें हैं, आलू गोभी, चावल, बड़ा गोश्त या ठंडा बर्फ़ वाला पानी या कोल्ड ड्रिंक्स, इन चीज़ों से बिल्कुल आपने परहेज़ करना है। इन चीज़ों से बचना है, ये चीज़ें इस्तेमाल नहीं करनी। आम नॉर्मल ग़िज़ाएँ खाएँ, सब्ज़ियाँ खाएँ, फल फ्रूट खाएँ, लेकिन बादी, खट्टी और जो है ज़्यादा ठंडी बर्फ़ वाली चीज़ें आपने बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करनी। और इसको आप मसलसल इस्तेमाल करें। अगर आपको मसला थोड़े अरसे से है तो 1 माह खा लें, अगर ज़्यादा अरसे से है तो 2 से 3 माह खा लें। ये नुस्खा आपको हमारे पास से भी मिल सकता है, आप बज़रिया डाक हमसे मंगवा सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है आपके सामने। प्लीज़ व्हाट्सएप नंबर पे आप हमारे साथ कांटेक्ट किया करें। दूसरे मोबाइल पे आप रब्ता ना किया करें, उस पर आप मैसेज कर दें, हमें वॉइस मैसेज कर दें या मैसेज कर दें।
और हम आपको बजरिया पार्सल के भेज सकते हैं। इसको इस्तेमाल कीजिएगा और अल्लाह पाक आपको इंशाअल्लाह ताला ज़रूर सेहत अता फरमाएगा। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।